क्या बात है, लगाएंगे इनको। अबे वो पागल, वो पैसों में आग लगा रहा है। पागल है क्यों? कौन है भाई? दिमाग ठिकाने पे कर क्या रहा है? पागल है अरे क्या? हटना। पैसों में आग लगा रहा है? कोई लगाता है पैसों में आग? तो अपने पैसों में आग लगा रहा हूँ, आपके पैसों को थोड़ी आग लगा रहा हूँ। क्या हो गया फिर? अबे पागल, तेरे दिमाग में ठिकाने पे नहीं है? मेंटल असाइलम भेजू? बात तो भाई से बड़े पति की है आपने। आप भी तो अपने पैसों को आग लगा रहे हो। अब समझ आया आपको? मैं आपको 2 दिन से देख रहा हूँ, आपने 1000 रुपए के पटाखे जला दिए हैं। अरे इसी 1000 रुपए से किसी की मदद कर दो, उसकी खुशियां आपको दुआएं मिलेंगी। सब दिवाली का मतलब सिर्फ पैसों में आग लगाना नहीं होता। दिवाली का मतलब होता है खुशियां देना और खुशियां बांटना। ये वाला वीडियो अच्छा लगा तो सब्सक्राइब और इस वीडियो को शेयर ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें प्लीज़।